गुड मॉर्निंग बच्चों, ये रहा हमारा बास्केट। आज हम जा रहे हैं खिलौने लेने। ओह ये देखो, ये रखे हैं, ये और रखे हैं। वाह ये देखो कितने सारे खिलौने हैं। आज हम इनको सबको कलेक्ट करेंगे, देखते हैं क्या क्या है इसमें, यहाँ क्यों रखे हैं, कौन रख गया है। शायद अपने लिए है। ये ट्रैक्टर है, देखो वाह टैंकर वाला है, पीछे टैंकर भी है। चलो इसको रखते हैं। और वही कार, वाह कार भी है बच्चों। और क्या है, रेसिंग कार भी। ओ दो कार हो गई अपनी। और देखते हैं क्या है। वाह हाथी टोपी भी लगाए है। और देखते हैं आगे। ये वाह ये क्या, ड्रैगन। वाह कितना अच्छा है, चक्के भी लगे हुए हैं इसमें। वाह एम्बुलेंस लाइट वाली, इसको भी रखते हैं। ये देखो पुलिस कार। आज अपना बास्केट पूरा भर जाएगा। चलो आगे चलते हैं और देखते हैं। वाह नल हैंडपम्प, वाह कितना अच्छा है, इसमें पानी भी निकलता है। हेलीकॉप्टर, वाह ये देखो कितना अच्छा हेलीकॉप्टर है, इसको भी रखते हैं। वाह तोता कितना अच्छा है, बोलता भी है ये तो। वाह कितना अच्छा है। और देखते हैं, देखो हमारा बास्केट भर गया। और देखते हैं आगे कितने सारे खिलौने हैं। वाह जेसीबी, वाह कितनी अच्छी जेसीबी है। वाह बलून भी है इधर, दो बलून मिले हमें। वाह बलून को फुलाएंगे, बहुत मज़ा आएगा बच्चों। देखो वाह ये क्या, छोटा। वाह पंखी भी है इसके ऊपर, देखो कैसे टाई लगाए हुए हैं। मोर भी मिल गई आज। वाह कितनी अच्छी मोर है। और देखते हैं आगे क्या मिलता है। ये देखो हमारा बास्केट पूरा भर ही गया है। अब कहाँ रखेंगे हम। वाह बलून के साथ। वाह एरोप्लेन भी है, तीन बलून भी है। वाह बलून लगता है कोई अपने लिए रख गया है बच्चों। ओ वाह ये देखो क्या है ये। वाह कितना अच्छा है। वाह एरोप्लेन भी रखी हुई है वहीं पे, एरोप्लेन को भी उठाते हैं। ये देखो एरोप्लेन ऐसे चलती है। वाह ये आ गई बास्केट में। और देखते हैं। वाह बस कितनी अच्छी बस है। वाह इधर भी बलून मिले हमें दो फ्री। वाह बलून को बाद में देखते हैं और रख लेते हैं। वाह ओ इसका तो कोई टायर ही ले गया, कोई बात नहीं, अपन नया डाल लेंगे। ओ ये क्या, घोड़ा। वाह कितना अच्छा घोड़ा है, टायर वाला है, चार टायर लगे हुए हैं। चलो आगे चलो, हमारा बास्केट तो पूरा भर चुका है। हो सकता ओ और भी हैं। वाह कितना अच्छा ट्रक है, इसकी तो आंखें भी हैं। वाह डंपर। ओ उधर के उनको क्यों मार रहे हो डंपर। चलो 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 बास्केट में आओ। ट्रैक्टर, वाह जेसीबी वाला। और ये वाह कितनी अच्छी कार है, रेसिंग कार। वाह चलो बास्केट में रखते हैं, हमारा बास्केट पूरा भर गया है। क्योंकि आगे चलते हैं और देखते हैं मिलते। वाह यहाँ पे भी है कुछ। वाह चिड़िया कितनी अच्छी है, इसको भी रखते हैं। और ओह इधर और भी बलून है। वाह ओ तुम उसका उसका क्यों मार रही हो, उसको क्यों मार रही हो। चलो तुम अपने बास्केट में आओ, उसको मत मारो। चलो वाह भाई इसका तोते का भाई है ये, जो पहले मिला था अपन को। वाह कितने सारे खिलौने हो गए बास्केट। वाह बलून, दो और बलून हैं, इसको बाद में फुलाएंगे अपन। और देखते हैं क्या। वाह ये अच्छा ऑटो है, इसके टायर भी अच्छे, नया है बिल्कुल। ये देखो बच्चों हमारा बास्केट पूरा भर चुका है। कितने सारे खिलौने मिले। चलो को यहाँ इनको रखते हैं। ये ट्रक है हमारा, इनको रखते हैं इधर पे। और देखते हैं कितने सारे हैं। वाह ये देखो बच्चों कितने सारे हैं। अब इनको देखते हैं, इसमें अपने बलून थे, उन बलून को निकालते हैं, एक साइड रखते हैं। बलून अपने लिए हैं, अपने इसको फुलाएंगे बाद में। इतने सारे खिलौने मिले हमें देखो, और इतने सारे बलून भी हैं, एरोप्लेन, हेलीकॉप्टर, हैंडपम्प भी है। अभी सबको हम लाइन में लगाएंगे सारे खिलौनों को, फिर आप लोगों को दिखाएंगे बच्चों। जब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। ये देखो बच्चों लग गए हमारे खिलौने लाइन में। ये देखो वाह कितने अच्छे हैं। ये देखो ट्रैक्टर है पानी भरने वाला, ये ट्रक है, एरोप्लेन भी है, बस भी है। वाह ये देखो दोनों भाई पीछे लगे हुए हैं, एरोप्लेन भी है, नल भी है। ये देखो ये गाड़ी,
स्कूटर, हेडपम्प। ओ हेडपम्प, तुम वहाँ क्यों चढ़े हुए हो? चलो नीचे आओ, नीचे आओ। एम्बुलेंस पे नहीं चढ़ते। ये वाह, ये क्या है? ड्रैगन। वाह कितना अच्छा ड्रैगन है। ड्रैगन तुम यहाँ रहो, सबकी रक्षा करना, किसी को कुछ हो ना जाए। और देखते हैं क्या है।